कस्टमर ने 3 साल बाद एसी सर्विस करवा रहा है हमसे। जब से एसी इंस्टॉल हुआ है एक बार भी सर्विस नहीं हुआ। तो लास्ट वीडियो में हमने भी गन दिखाई थी, ये वो वाली गन नहीं है। जैसे मर्जी घुमाओ, जैसे मर्जी गन को चलाओ, एक्यूरेसी से चलती है। 10, 50। विंडो करना है। हाँ, बिल्कुल करना है।